तो हेलो गाइस, कैसे आप सब? उम्मीद करता हूँ ठीक होकर जाओगे, एंजॉय कर रहे होंगे अपनी लाइफ को। तो गाइस, आज का हमारा जो टॉपिक है वो है सबसे मारने वाला। तो आप देख सकते हैं। गाली नहीं बचा सर, हम बोलना आपको मजाक कर रहे सर। आप यार ये गलत बात है तुम्हारी। बंदा किसी काम से जा रहा है, कोई टेंशन में जा रहा है, तुम्हारा तो ब्रेक हो जाएगा। सर वो देखे मतलब हाथ हिला के सामने, वो देखे कैमरा दिख रहा सर, वो देखे सामने कैमरा लगा हुआ है, वहाँ पे हाथ हिला के बोलते प्रैंक गन को सब्सक्राइब कर दो सर। थैंक यू।